अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद हसन नकवी। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं अल्लाह पाक के करम और फजल से बिल्कुल ठीक होंगे। आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आपको मालूम है, घर से बाहर निकलना बिल्कुल भी सेफ नहीं है। मैंने गाड़ी वॉश करवानी थी, वो फिर मैंने सोचा कि गाड़ी घर में वॉश करते हैं। आप भी घरों में रहें, बहुत ही ज़रूरी काम हो फिर घरों से बाहर निकलें और एहतियाती तदाबीर आप जारी रखें। स्टे होम, स्टे सेफ, स्टे पॉजिटिव। और जो मेरे चैनल पे न्यू है, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और लाइक शेयर वीडियो को ज़रूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आए गाड़ी वॉश करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले गाड़ी के मैट निकाल दें।